तो दोस्तों आज हमारे पास है ये ड्यूक 390 और इसके इंजन के अंदर बहुत ज़्यादा अजीब साउंड आ रहा है और जैसे 4000 आरपीएम 5000 आरपीएम पे जा रही है तो इंजन में बहुत ज़्यादा नॉइस बढ़ जा रहा है। तो मैं अभी गाड़ी को करता हूँ स्टार्ट और आपको साउंड सुनाता हूँ कैसा आ रहा है। किलोमीटर भी आप चेक कर सकते हैं और जैसे थ्रॉटल दूंगा गाड़ी में और अभी आप चेक करना। तो आपने साउंड तो सुन लिया और गाड़ी को करता हूँ मैं ऑफ़। तो दोस्तों ये मैं जो आपको जो ये आवाज़ आ रही है ये आ रही है इसकी टाइमिंग चेन की, और टाइमिंग चेन चेंज करें। टाइमिंग चेन के साथ देखेंगे कि और इसके रॉकर आर्म वगैरह या कुछ और तो नहीं कटा है, तो उसके लिए हम फटाफट करते हैं इसका इंजन डाउन और फिर आपको दिखाते हैं खोल के कि ये आवाज़ है किस चीज़ की। तो फटाफट मैं खोल लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। भाई दोस्तों इंजन तो हो चुका था डाउन और अभी इसका कवर वगैरह ओपन करते हैं और इसका क्या करेंगे, ब्लॉक भी चेक करेंगे और इसका क्रैंक शाफ्ट भी चेक करेंगे। तो इसको मैं फटाफट वीडियो को करता हूँ टाइम फास्ट में और फिर आपको ये खोल के फिर लास्ट में दिखाता हूँ। इसकी चैन हमने चेक कर ली थी, चैन तो इसकी लूज है, बाकी इसको फटाफट खोलते हैं फिर आपको दिखाते हैं। तो अभी हेड तो ओपन हो चुका था। अभी मैंने कहा यहाँ आप चेक कर सकते हैं, इसमें पिस्टन में देख सकते हैं कितना ज़्यादा कार्बन हो रखा है। और इसमें प्ले भी चेक करवाऊँ तो आप देखेंगे साइड प्ले यहाँ दिख रहा है, ये इस साइड से दिख रहा है, यहाँ से हाँ। तो आप देख सकते हैं इसमें साइड प्ले भी है और कार्बन भी हो रहा है। और अभी गाड़ी में यहाँ दिखाना है एक बार, पहले इसमें एग्जॉस्ट दूसरा वाला लगा था, डीबी कलर निकला हुआ, और अभी इसमें जेनवन वाला डाला हुआ है। तो यहाँ दिखाओ। तो ये क्या होता है कि मैं टाइमिंग चेन डालना चाहता, तो ये देख सकते हैं आप, टाइमिंग चेन तो खराब है ही, ये देख रहे हो, मुड़ रही है ये पूरी, ये सीधी नहीं हो रही है, बहुत टेढ़ी खत्म है। तो क्या है, टाइमिंग चेन के चक्कर में हमने टाइमिंग चेन खोली है तो इसका ब्लॉक भी चेक हो जाएगा और वाल वगैरह भी चेक करके, क्योंकि बार बार ये चीज़ें खुलती नहीं है। तो इसका क्या करते हैं, ब्लॉक भी चेक, वाल भी चेक करने हैं और ये इसका ब्लॉक बाहर निकालते हैं, फिर आपको चेक करवाते हैं कि क्रैंक वगैरह में प्ले वगैरह तो नहीं है। तो बाकी आप देख सकते हैं क्रैंक भी इसकी ओके है, साइड प्ले है इसके अंदर, आप चेक कर सकते हैं, ये यहाँ से दिख रही होगी। और ऊपर नीचे की प्ले तो बिल्कुल भी नहीं लग रही अभी। और बाकी इसका मैं दिखा दूँ, रॉकर वगैरह भी चेक कर सकते हैं, इनकी पॉलिश उतरी है, इस वाले का डैमेज लग रहा है। तो बाकी आप रॉकर वगैरह चेक कर सकते हैं, ये वाला रॉकर हल्का डैमेज है, कटा हुआ। बाकी मैं आपको इसके गियर की कंडीशन दिखाऊं तो यहाँ आप देख सकते हैं इसकी पॉलिश उतर रखी है और ये वाले की भी पॉलिश हल्की सी उतरी है। इसको ग्राइंड करेंगे तो ये भी ठीक हो जाएगी। ये वाली भी एग्जॉस्ट वाली भी चेक कर सकते हैं और इसकी ये वाली पिन भी हल्की सी कटी है, तो इनको क्या करना पड़ेगा, इनको ग्राइंडिंग करनी पड़ेगी। तो बाकी इसकी कंडीशन चेक कर सकते हैं ऑयल स्टैंडर की। इसके अंदर क्या है, हल्के हल्के मटेरियल कटे हुए हैं, ये यहाँ आप देख सकते हैं, तो ये क्लीन हो जाएंगे। ये है टाइमिंग चैन के स्टैंड की कंडीशन चेक कर सकते हैं इसमें कार्बन जमा हुआ है, ये साफ करेंगे। और इसका रिंग का गैप भी चेक करते हैं, तो इसमें पिस्टन में चाल तो थी। और बाकी इसको देखते हैं, क्लाइंट को बता देंगे कि किसमें ब्लॉक किट डलने वाले हैं, ब्लॉक किट चेंज कर देंगे। फिलहाल अभी इसको सेट करते हैं और यहाँ आप चेक कर सकते हैं इसका ब्लॉक। तो ये इसका पिस्टन हो गया, स्टैंडर हो गया। तो अभी इसका खोलते हैं क्लच कवर। तो दोस्तों जो मैं आपको बता रहा था कि हम इंजन डाउन, इंजन को डाउन करते हैं, वो इसी चक्कर में करते हैं ताकि हम बढ़िया करके चीज़ें, छोटी छोटी जो चीज़ें हैं सब चेक हो जाएं, क्रैंक वगैरह, ब्लॉक वगैरह, ये सब चेक करते हैं। यही चीज़ ऊपर होती है तो इसके मैन वाले स्टार्ट खोलने में प्रॉब्लम होती है, जो हेड के ये वाले होते हैं। तो इसी चक्कर में हमने इंजन डाउन करा है। तो इंजन डाउन करना बहुत जरूरी होता है। बाकी इसी टाइमिंग चैन की कंडीशन चेक कर सकते हैं कैसी ज़्यादा हो रही है। तो इसको फटाफट क्लच को ओपन करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं टाइमिंग चैन को पूरा बाहर निकाल के। हाँ सही होता है। तो बाकी ये इस डावल के अंदर टाइट था, इसी वजह से ये जाम चल रहा था। तो इसकी डावल निकालते हैं, इसमें कार्बन लग रखा है, इसको साफ़ करके लगा देंगे। और अब निकालते हैं इसकी टाइमिंग चैन। तो बाकी टाइमिंग चैन की आप कंडीशन चेक कर सकते हैं, तरीके की हो चुकी है, टाइमिंग चैन हो चुकी है इसकी ख़राब, ये बिल्कुल फ्री होनी चाहिए। अभी ऐसी जगह घुमाएंगे फिर टेढ़ी हो जाएगी। तो अभी मैं आपको चेक करा देता हूँ इसमें जो पार्ट्स लगेंगे। एक ये लगेगा गैस किट, दूसरा ये चैन पैड भी बोलते हैं, चैन गाइड भी बोलते हैं इसको। बाकी एक लगेगी इसमें टाइमिंग चैन। तो आप देख सकते हैं सारा जितने पार्ट होंगे सब KTM के होंगे। बाकी आप देख सकते हैं ये क्या है, टेंशनर। तो ये टेंशनर हो गया, चैन हो गई, गाइड हो गई, और ये हमारा हो गया राइट साइड का क्लच वाला अपना गैस किट। तो ये गैस किट आपने देख दी है।
और जो हमारा हेड वाला गैस किट है वो अपने पास से हम डाल देंगे, क्योंकि ये है बिल्कुल नया गैस किट है। और इसका जो इसके साथ वाला गैस किट है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये इसका गैस किट साथ वाला निकला, इसमें ये डैमेज हो चुका था। तो ये गैस किट हम अपने पास से डाल लें, और ये नया नहीं है, लेकिन ये नए से बिल्कुल नए जैसा ही है। गाड़ी में नया लगाया था, फिर उसके बाद क्लाइंट ने फिर एक बार और चेंज कर दिया, क्योंकि ब्लॉक किट डाली थी थोड़े दिन पहले ही, एक बार टाइमिंग चेन वगैरह का या जिसका भी काम कर रहा था, उसके बाद दोबारा उसने मैं ब्लॉक किट डाल दी थी। तो ये उसका है, बिल्कुल नया है ये और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये गैस किट हेड वाला जो है ये यही डलेगा, बाकी सारे पार्ट इसमें जेन्युइन पड़ रहे हैं। और बाकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, गाड़ी जिनकी है बहुत अच्छे तरीके से चलाते हैं ये। और गाड़ी में कोई ज़्यादा वैसे प्रॉब्लम भी इंजन वगैरह में इसमें देख सकते हैं, क्रैंक बिल्कुल ओके थी, क्रैंक में भी कोई प्रॉब्लम नहीं। तो बाकी अभी इसके करते हैं फिटिंग चालू। आगे आप पिस्टन देख सकते हैं, पिस्टन को मैंने बढ़िया करके क्लीन वगैरह बढ़िया कर दिया था। तो इसमें कार्बन जमा हुआ था, कार्बन को हमने बिल्कुल रिमूव कर दिया। बाकी इसको अब इसकी करते हैं फिटिंग चालू, इसमें लुब्रिकेशन वगैरह करके इसको बिठाते हैं पिस्टन को। तो इसमें लगाते हैं ऑयल। तो इसके अपने हिसाब से रिंग कर लेता हूँ सेट। तो अब इसको बिठाते हैं पिस्टन को। तो अब बिठाते हैं इसका लॉक। लॉक बिठाने से पहले हम करेंगे, इसमें लगा लेंगे कपड़ा, ताकि हमारा लॉक बिठा अंदर ना चले जाए। तो अब इसको फटाफट लॉक को बिठा लेते हैं पिन पेचकस से। लॉक बैठ चुका है, एक बार और चेक कर लेते हैं इसको। कल हमने एक ही लॉक निकाला था राइट साइड का, और दोनों चेक करने होते हैं। बाकी अब इसमें लगाते हैं गैस किट। तो यह है इसका जेन्युइन वाला गैस किट। तो इसमें लगेंगे 2 डाबले, तो इनको भी बिठा लेते हैं। तो डाबले भी बैठ चुकी हैं। अब इसमें जो हम चैन वाली गाइड है इसको निकाल लेते हैं, क्योंकि ये तो नया डलेगा। तो इसको पहले खोल लेते हैं। तो ये चैन गाइड जो अंदर से होती है ये कट जाती है, ये बोल्ट वाली जगह से। ये नए लगा देंगे अभी। पहले इसमें बिठाते हैं ब्लॉक। तो ब्लॉक में कर लेते हैं लुब्रिकेशन हल्का सा। तो ब्लॉक बैठ चुका है। कर दो कह रहा है। ब्लॉक बैठ चुका है। अब इसका लगाते हैं चैन वाला गाइड, चैन की गाइड। और जो पहले वाले में थी उसमें प्ले आ गई थी, ऊपर नीचे हिल रहा था और डैमेज हो रखा था। अभी फ़िलहाल इस बोल्ट इसको लगा लेते हैं। इसमें लगता है 5 नंबर का एल्की का बोल्ट। तो ये बिल्कुल हो चुका फुल टाइट। अब इसके बाद जो सामने वाली गाइड है एक एग्जॉस्ट वाली, उसको भी लगा देते हैं। फिर इसमें लगेंगे 2 डाबले, इन डाबलों को भी लगा देते हैं। वो लगाते हैं इसमें गैस किट वाला। हाँ
तो अभी अब इसके बाद लगाते हैं हेड। तो अब तो अब इसमें लगाते हैं बोल्ट। जो नए वाले अंदर की साइड आएंगे, जो पुराने हो रखे हैं वो बाहर की साइड आएंगे। तो इनको करते हैं फिट। तो अभी लगाते हैं इसमें टाइमिंग चैन। चल छोड़। बाकी नीचे की साइड बैठ चुकी है, अब ऊपर की साइड बैठाते हैं। तो पहले आप बिठाएंगे हम एग्जॉस्ट वाली केम शाफ्ट, और बैठ चुकी है। अब बिठाते हैं इंटेक वाली। बाकी इसका आप टॉप चेक कर सकते हैं, इस साइड से देख सकते हैं। ये मार्क की साइड है, टेक की साइड ये बना हुआ, और EX बना एग्जॉस्ट की साइड। ये लाइन आप चेक कर सकते हैं। और बाकी ये केम शाफ्ट से भी पता चल जाता है। ये हमारी इधर को मुंह है एग्जॉस्ट वाली के एग्जॉस्ट, और इंटेक की साइड है इंटेक। यहाँ भी चेक करा दो, यहाँ भी देख सकते हैं तीर इसका। वो नीचे भी दिखा दो, तो इस जगह भी हो गया है। फिलहाल इसका होल्डर वगैरह लगाते हैं, टाइट करते हैं गाड़ी के। फिर आप फटाफट आपको इंजन का साउंड सुनाते हैं। तो टाइमिंग चैन वगैरह डल चुकी है। अब इसके बोल्ट वगैरह टाइट करके फिर आपको लास्ट में दिखाते हैं इंटेक। और यहाँ भी चेक करा दो, तो यहाँ भी देख सकते हैं तीर इसका। तो नीचे भी दिखा दो, तो इस जगह भी हो गया है। तो अभी फ़िलहाल इसका अपना होल्डर वगैरह लगाते हैं, टाइट करते हैं, फिर इंजन ऊपर चलाते हैं गाड़ी के। फिर आप फटाफट आपको इंजन का साउंड सुनाते हैं। तो टाइमिंग चैन वगैरह डल चुकी है। अब इसको बोल्ट वगैरह टाइट करके फिर आपको लास्ट में दिखाते हैं। बाकी दोस्तों ये गाड़ी में खाली हल्का सा नॉइस आया, और जो क्लाइंट थे उन्होंने को फटाफट दिखा दिया। तो इसमें क्या हुआ, तो अगर ये नहीं कराते तो इसमें और प्रॉब्लम आ सकती थी। टाइमिंग चैन अभी ख़राब हुई थी, फिर और चीज़ें ख़राब होती, क्योंकि जितने उसके जो टाइमिंग चैन लूज होने के बाद, ख़राब होने के बाद जो इधर उधर हेड में टकराती है, नीचे टकराती है, तो उसके जो मटेरियल होते हैं वो फिर जाते हैं क्रैंक में। तो उसके बाद क्रैंक में प्रॉब्लम हो जाती है, ब्लॉक में प्रॉब्लम हो जाती है। तो आपकी गाड़ी में कोई भी छोटी मोटी प्रॉब्लम आती है, कोई भी नॉइस आता है, तो जरूर जाके चेक करवाएं। बाकी दोस्तों आप ये जिनकी जो गाड़ी का ओनर है, तो बहुत अच्छी तरीके से इसको मेंटेन करके रखा हुआ है, और गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम होती है तुरंत वो पार्ट नया डलता है। तो बाकी तभी ही इसी वजह से इतनी अच्छी गाड़ी चल रही है। बाकी एकदम आपने देखा होगा, मैंने ब्लॉक भी बाहर निकाला, सब कुछ करा, उसके बाद भी कोई स्मोक की प्रॉब्लम नहीं, कोई कुछ नहीं। तो फाइनली दोस्तों देख सकते हैं गाड़ी हो चुकी है कंप्लीट। गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, और फिर सुनाते हैं आपको इंजन का साउंड। तो गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, चाबी को करते हैं ऑन, इस स्विच को करते हैं ऑन, और तो अभी आप साउंड सुन सकते हैं, बिल्कुल एकदम साइलेंट हो चुकी है। और एग्जॉस्ट को दबाते हैं और आप यहाँ सुन सकते हैं, बिल्कुल साइलेंट हो गई है। और यहाँ भी आप चेक कर सकते हैं, पहले क्या हो रहा था, 4000 RPM के बीच में एक साउंड आ रहा था। तो बिल्कुल साइलेंट हो चुकी है, कोई आवाज़ नहीं है इसमें। और अभी चला के देखते हैं चल कैसे रही है। और स्मोक वगैरह भी आपको चेक करा दूं, क्योंकि इसके रिंग वगैरह बाहर निकाले थे, तो इसमें वाइट स्मोक की भी प्रॉब्लम आपको दिखा देता हूँ। बिल्कुल कोई स्मोक नहीं है, कोई कुछ नहीं है। और गाड़ी भी बिल्कुल हो चुकी है साइलेंट। अब चला के देखते हैं चल कैसे रही है, तो आपको बताते हैं। चलाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी यहाँ लाइटें वगैरह भी आपको चेक कराता हूँ, कोई वार्निंग लाइट नहीं है, कोई कुछ नहीं है। तो करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। तो आप चेक कर सकते हैं इंजन चेक लाइट भी चलेगी, ABS वाली लाइट आ रही है, और ये वार्निंग में जो दिखा रहा है ये आ रहा है फ्यूल का। अब यहाँ देख सकते हैं, तो अभी चला के देखते हैं। एकदम स्मूथ चल रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और नॉइस वगैरह कोई नहीं इंजन में। तो
तो अभी आप चेक कर सकते हैं, बिल्कुल एकदम स्मूथ चल रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी में, एकदम परफेक्ट हो चुकी है और कोई नॉइस वगैरह भी नहीं है, तो अभी चलाने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। तो दोस्तों आप कई लोग भाई लोग पूछते हैं कमेंट करके कि आपकी शॉप कहाँ पर है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरी शॉप जो है वो पिथौरागढ़ के अंदर है, और आप मेरे से इंस्टा में जाके मेरे से आप मैसेज वगैरह करके आप प्रॉब्लम अपनी बता सकते हैं। बाकी यूट्यूब में मैं रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ क्योंकि उसमें मेरे को कमेंट कई हो जाते हैं, कईयों के शो करता है, कईयों के नहीं होता है, तो इस वजह से प्रॉब्लम होती है। तो बाकी दोस्तों मेरी इंस्टाग्राम की यहाँ आईडी शो हो रही है बल्ली007, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। बाकी दोस्तों मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मिलते हैं किसी नई वीडियो में। बाय बाय।